اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة وقلت عليك السلام قال إني أجدهم في بطني ضعفا فقلت لأعيذك أعيذك بالله يبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتني بالكسراء اليماني وغطيني به فأعطيته بالكسراء اليماني وغطيته به وفرته أنظر إليه وإذا وجهه يتلالا كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعته وإذا هم بمسجد الحسن قد أقبل قال السلام عليك يا أماه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرات فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فقبل الحسن نعم الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذنني أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك يا السلام يا ولدي وصاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعته وإذا بلغ ببلدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي بيا قرة عيني وثمرات فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدني الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي وشافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأخبر عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي يا وصي وخليفتي وصاحب البيت قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أعطيت نعم الكساء وقلت السلام عليك يا بتاه يا رسول الله يا تأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء وقال عليك السلام يا بنتي ويا بعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا دعيا تحت الكساء فأضى بي أبي رسول الله بطرف الكساء وأوميه بيدي اليمنى إلى السماء إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحباهم إنهم مني وأنا منهم وجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب قدهم الغشا واطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد
فقال الله عز وجل يا ملائكتي سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مرحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعادن الرحص الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعالها وبنوها. اللهم صل على محمد. فقال جبريل يا ربي أتعرضين أحببت إلى العرب لأكون معهم صادقا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فدخلت الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي العالى يقرأك السلام ويخص بالتحية والإكرام ويقول لك بعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مرهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم فحالك أذن لي يا رسول الله. فقالهم رسول الله عليك السلام يا من وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. وقال علي بن أبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واختفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت فلهم من إله يتفرقوا. فقال عليهم إذا والله بقرنا وفاض شيعتنا رب الكعبة. فقال نبيه الطانيان يا علي والذي بقاثني بالحق نبيا واقتفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل العرب وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا فرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وخذ الله حاجته. فقال علي نظام الله فقدنا وصعدنا وكذلك شيعتنا فاضلوا وصعدوا في الدنيا والآخرة رب الكعبة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. فاتحة. اللهم صل على محمد وعلى محمد. यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा शायद ख्याल आया है बाजार शाम का यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा।
زینب کے تھے یہ بین مدینے چلو حسین زینب کے تھے یہ بین مدینے چلو حسین کوفہ ہمارے رہنے کے قابل نہیں رہا یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ سجاد بین کرتے ہیں دادا ہیں خوش نصیب سجاد بین کرتے ہیں دادا ہیں خوش نصیب بیٹوں نے مل کے باپ کو غسل و کفن دیا یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ پہلا یہ امتحان ہے غازی کے صبر کا پہلا یہ امتحان ہے غازی کے صبر کا عباس چپ ہے سامنے قاتل ہے باپ کا یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ زینب نہ رو ابھی مجھے آ جائے گا سکون زینب نہ رو ابھی مجھے آ جائے گا سکون رومال لا کے باندھ دو سر پر بطول کا یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ یوں رو رہے ہیں دیکھ کے زینب کو مرتضیٰ ایک بی بی چل رہی ہے جنازے کے ساتھ ساتھ ایک بی بی چل رہی ہے جنازے کے ساتھ ساتھ لگتا ہے قبر چھوڑ کے
आई है फातिमा, यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा, यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा। हाय मौला, क्यों खाक आपने डाली है जख्म पर, मौला क्यों खाक आपने डाली है जख्म पर, क्या याद आ गई है मुसल्ले पे करबला, यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा, यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा। हाय दरबार शाम जाऊंगा ज़ैनब मैं तेरे साथ, दरबार शाम जाऊंगा ज़ैनब मैं तेरे साथ, अकबर ये कह के हो गए खामोश मुर्तज़ा, यूं रो रहे हैं देख के ज़ैनब को मुर्तज़ा। اللهم صل على محمد وعلى محمد وانشر فرجهم وصف علی رقام جو کیے جا رہا ہوں میں، وصف علی رقام جو کیے جا رہا ہوں میں، کفارہ گناہ دیے جا رہا ہوں میں، وصف علی رقام جو کیے جا رہا ہوں میں، دستے دل چاک چاک ہے، دستِ گناہ سے دامنِ دل چاک چاک ہے، اشکوں کے تار لے کیسی ہے جا رہا ہوں میں، وصف علی رقام جو کیے جا رہا ہوں میں، روشن
तर को आँच दिए जा रहा हूँ मैं वस्फे अली रकाम जो किए जा हजार मुश्किलें आए तो क्या खतर मुश्किल कुशा का नाम लिए जा रहा हूँ मैं वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं जायल हो कैसे नशाए सहबाए हो बेदी चौदह पिला रहे वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं हक गोई शर्त उल्फते आले रसूल है हक गोई शर्त उल्फते आले रसूल है बातिल का पर्दा चाक किए जा रहा वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं दुनिया से कुछ भी ज़्यादे सफर ले सका न साथ दुनिया से कुछ भी ज़्यादे सफर ले सका न साथ दागे गमे हुसैन लिए जा वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं जाहिद सुना है नज़मे आएंगे मुर जाहिद सुना है नज़मे आएंगे मुर्तज़ा यूं मौत की खुशी में जिए जा रहा यूं मौत की खुशी में जिए जा रहा
वस्फे अली रकाम जो किए जा रहा हूँ मैं, कफारे गुनाह दिए जा रहा हूँ मैं, वस्फे अली रकाम जो محمد علی محمد صلوات اللهم صل علی محمد و علی محمد بولی زینب اٹھو امداد کو آؤ آباد بولی زینب اٹھو امداد کو آؤ آباد ذبح ہوتا ہے میرا بھائی بچاؤ آباد ذبح ہوتا بھائی بچاؤ آباد بولی زینب سر تو ہے شاہ کا اب سجدے خالق میں جھکا سر تو ہے شاہ کا اب سجدے خالق میں جھکا ہاتھ سے شمر کے خنجر کو چھڑا ابا ہاتھ سے شمر کے خنجر کو چھڑا سکینہ پا یتیمی کا ستم ٹوٹ گیا اب سکینہ پا یتیمی کا ستم ٹوٹ گیا اب ترس کھاؤ کلے جیسے لگا عباس ترسا کرے جیسے لگا بولی زینب اٹھو آگ خیموں لگانے چلے آئے ہیں دو آگ خیموں میں لگانے چلے آئے ہیں دو غش میں ہے آب دبی مار جگہ زہرا
की थी मेरे सर पर, पूरे दाशे मृने ची नी है दिलाओ दमे इंतकाल नहीं
नहीं कोई के गिरो तो समा, इतना नहीं कोई के गिरो तो समाले। पिसर जा पड़ी नजर, चिल्लाए दिल को ताम के सुल्तान बैरोबर, सोते हो क्या धरे हुए रुखसार खाक पर। अकबर उठो के घोड़े से गिरता पिदर, बोले पिदर को नींद में कुर्बान आके। आओ नमाज़े असर पढ़ो सात बार, नमाज़े असर पढ़ो सात बार के। अब्बासे नांदार तड़ाई से उठ के आओ, हकीता है कल्ब जर सब जिगर के घाव, छिड़को मेरी जरा पजो पानी कहीं से पाओ। चलते हुए अदा के मुसाफिर से मिलते जा, गफलत की तुमको नींद शबीर क्या करे, मेरी तरह किसी को ना बेकस खुदा करे, मेरी तरह किसी को ना बेकस खुदा करे। चिल्लाया फौज को पिसर साधना बेकार, लोगे लो सहंग सब मिलके एक बार, पलटे परे सवारों के लेकर रिसालदार, दो गोल बांधे आए कमादार दस हजार, अफगनों में तेगों में भालों में गिर गए, बेकस हुसैन बचियो वालों में गिर गए, बेकस हुसैन बचियो वालों में गिर गए। जाना हजार है तीरों से सदर पाक को छाना हजार है, शानी थे नावकों का निशाना हजार है, मजलूम का वो बचिया खाना हजार है। टूटे थे सब रसूल के प्यारे हुसैन पर, क्या वक्त पड़ गया था तुम्हारे हुसैन, क्या वक्त पड़ गया था तुम्हारे हुसैन पर। गिरते हैं आप कौन संभाले कोई नहीं, सीने से कौन तीर निकाले कोई नहीं, सब मर चुके जाने वाले कोई नहीं, सब मर चुके जाने वाले कोई नहीं, बेजान पड़े हैं गोर के पाले कोई नहीं। बेकस आतुरे सिपाही अदू का है, वो जिसका देखते हैं वो प्यास आलो का है, जिसका देखते हैं वो प्यास आलो का है। फिजान जाके खैमों में बेवों को दी खबर, हाय हाय मेरे खुजा देगा करता इतन से सर, बिस्तर से उठ के गिर पड़े सजा देनो अगर, खेमे से निकली बीबी बच्चों को छोड़ कर, तातार्श हजरते जैनब के बैन से, गिर गिर के दौड़ दी थी मेलू से, गिर गिर के दौड़ दी थी मेलू से, चिल्लाती थी अरे मेरा भाई ये किस तरह, लूटी हुई
कमाई है किस तरह दरिया किधर है खून सोने की जाओ से पाए के जमी के फलक की सताइयों मैं अपने प्यारे भाई से मिलने को आयो मैं अपने प्यारे भाई से मिलने को आयो शके कराने की जो आने लगी सदा दौड़ी उधर नबी की नवासी बरा न पा देखा बहन ने कटे हुए भाई का गला देखा बहन ने कटे हुए भाई का गला हाथों पे हाथ रखे गिरी मित तो से कलेजा पड़ गया जहरा की जाई का उठी तो देखा नैजे पसार अपने भाई का उठी तो देखा नैजे पसार अपने भाई का لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين مصداق طه وياسين العبد المؤيد ورسول المسد المصطفى أمجد محمود الأحمد أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين لا سيما للوالي الولي سيد الرزي امام الوسي الحاكم من السجلي مظهر العجائب ومظهر الغرائب اسد الله الغالب غالب على كل غالب مطلوب كل طالب امام المشارق والمغارب مولانا مولى الصخلين ابي الحسن ابي المؤمنين علي بن ابي طالب اللهم صل على محمد وعلى محمد لعنة الله على اعدائه اجمعين اما بعد قال الله سبحانه تبارك وتعالى قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقه الموت انما توفون اجركم يوم القيامه ومن زحزح عن النار ادخل الجنه فقد فاز والحياه الدنيا الا متاع الغرور استغفر الله خالق کائنات اپنی کتاب مظلمہ میں اپنے کلام بلاغت نظام اشارت فرماتا ہے کہ ہر ذی حیات کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے کل نفس ذائقہ موت اور پھر کہا انما توفون اجرکم یوم القیامہ بے شک ہم تمہیں قیامت کے دن تمہارے کیے کا بھرپور بدلہ دیں گے ومن زحزح عن النار ادخل الجنہ فقد فاز ہاں حقیقت میں کامیاب تو وہی ہے کامران تو وہی ہے جو روز قیامت ہمارے عذاب سے ہٹا لیا جائے اور جنت داخل کیا جائے ملحیات دنیا الا متاع غرور یہ دنیا کیا ہے خواب کے سوا کچھ نہیں ہے حقیقت ہے تو آخرت زندگی ہے یہ آیت مبارکہ سورہ آل عمران کی 125ویں آیت ہے جس کو میں نے ہمیشہ اس آل ثواب کے مجالس کے لیے سلنامہ کلام کرا دیا ہے یہ جو تمام چیزیں پروردگار عالم نے آیت مبارک میں سمیٹ کے رکھ دی ہے ہر چیز کا ذکر اس میں موجود ہے ابتدا کا بھی ہے انتہا کا بھی ہے زندگی کا بھی ہے موت کا بھی ہے آخرت کا بھی ہے اور زندگی کے حالات کا بھی ہے انسان کی پوری منزلیں اس میں شامل کر لی گئی ہیں ابتدا سے انتہا تک اس لیے ابتدا جو ہو رہی ہے موت کے تذکرے سے ہو رہی ہے کل نفس ذائقۃ الموت ظاہر کی آیت مبارکہ وہ ہے جو ہر ایک کے اذہان میں ہے ہر ایک کے مشاہدے میں ہے ہر کوئی جانتا ہے ہر ایک علم میں ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت کہ کوئی بھی جو بھی حیات ہے دنیا میں آیا ہے اسے ایک نہ ایک دن تو موت کا سامنا ہے کسی کے لیے فرار نہیں ہے کسی کے لیے استثنا نہیں ہے کسی کے لیے معاف نہیں ہے یہ حتمی ختم پروردگار کا ہے پھر یہ ایسی بات ہے کہ جہاں پر انسان جب انکار کرنے پہ آتا ہے تو کئی چیزوں کا انکار کر دیتا ہے لیکن موت ایسی حقیقت ہے جس سے انکار ممکن ہے نہ فرار ممکن ہے اس لیے دنیا کی سب سے کوئی یقینی اگر شے ہے تو موت ہے جیسا کہ مولا کہ حضرت فرمایا
कि दुनिया में सबसे यकीनी शय अगर है तो मौत है, इसलिए कि मौत एक हकीकत है और ज़ाहिर है कि मौत भी खालिक अल्लाह की तरफ से मखलूक है, हयात भी मखलूक है, अल्लाह ने मौत व हयात को खल्क किया है, इसलिए इससे कोई इनकार भी नहीं कर सकता, इससे फरार है। और ये हकीकत है मौत की, हर एक को सामना है, हर एक को सबका है, हर एक को इस मंजिल से गुजरना है। लेकिन हकीकत में देखा जाए तो मौत कोई खौफनाक चीज़ नहीं है, कोई हैबत के इंसान के लिए खौफजदा होने की शय नहीं है, बल्कि मौत तो इंसान के लिए राहत का सबब है, सुकून का सबब है, चैन का सबब है। और यूँ कि मौत क्या है, एक दरवाज़ा है, एक पुल है, एक जो है वसीला है जो इंसान आलम फ़ानी से आलम फ़ानी में आखिरी में ख़त्म रखता है और मुसीबतों से, आराम से, परेशानियों से, हंगाम से नजात पाकर सुकून के मुकाम पर पहुँचता है, आरजी ज़िंदगी से जाके दायमी ज़िंदगी को हासिल करता है। ना मौत क्या है, इंसान को पैगाम जावेदानी देती है, इंसान को हयात जावेदानी का पैगाम देती है। हकीकत मौत यही है। दूसरे रुख से सोचा जाए तो देखिए, इंसान के लिए मौत एक राहत का मुकाम इसलिए भी है कि इंसान जो है ज़िंदगी में जिसकी मोहब्बत में तड़पता है, जिसकी याद कम रहती हमेशा दिल में रहती है, जिसका जिक्र करता है, जिसके जवान में जाने की तमन्ना होती है, तो मौत उसे मौका फराहम करती है। इसलिए कि मौत के बगैर तो जवान में नहीं जा सकता है। जहाँ पर आई में थार से मुलाकात होगी, मौलाए कायनात की ज़ियारत होगी, तमाम चीज़ें मौत के बाद होती है। इसके साथ मौत के सिलसिले में यह भी है कि जहाँ पर मौत का जिक्र जो हुआ तो यहाँ पर फना का लफ्ज़ नहीं रखा गया है बल्कि जायका कहा गया है, कुल्लो लफ्ज़ जायका तो मौत, यानी फना नहीं है बल्कि जायका चकना और आगे निकल जाना। अब यहाँ पर जायके के लिए ये देखिए कि मौत के लिए सूरतें अलग अलग हैं, मौत तो आएगी, मगर ये कि मौत हलाकत भी है, मौत इंतकाल भी है, मौत शहादत भी। मगर जो आले मोहम्मद की मौत दुनिया से जाता है, जो अली की विलायत लिया हुआ हुसैन के गम में दुनिया से जाता है, तो उसकी मौत न हलाकत है, न इंतकाल है, बल्कि शहादत है। इसलिए हुज़ूर अकरम ने इरशाद फरमाया कि मन मात अला हुब आले मोहम्मद मौता शहीदा, जो आले मोहम्मद की वो दुनिया से जाता है उसके लिए शहादत का रुतबा है। और जायके के लिए जब शहजादे कासिम ने फरमाया करबला के मैदान में, शहजादे ने जायका बताया कि अहले बैत की मोहब्बत में जो दुनिया से जाता है उसके लिए मौत शीरी होती है, इसलिए मौत का जायका तल्ख भी होता है, शीरी भी होता है। लेकिन आले मोहम्मद की मोहब्बत में दुनिया से जाता है इंसान तो उसका जायका मौत का शीरी होता है। ये बात, फिर दूसरी बात ये देखिए, और ये भी मौत के सिलसिले में ये बातें भी अर्ज करना अर्ज करता हूँ मैं कि मौत ऐसी चीज़ है जो आने वाली है, मगर इसका इल्म इंसान को नहीं दिया गया है। कब आएगी, किस मौके पर आएगी, कहाँ आएगी, किस मरस में आएगी, नहीं जानता इंसान, किस उम्र में आएगी, नहीं जानता इंसान, क्योंकि खुदा ने अपने हाथ में रखा इस इल्म को, इसलिए कि इंसान इसे कभी गाफिल ना हो, मौत से हमेशा मुतनब्बे रहे कब आ जाए। इसीलिए तो कहा जाता है, शायर ने कहा कि आहट बिना महसूस हुई ख़त्म सफ़र तक, आहट बिना महसूस हुई ख़त्म सफ़र तक, ये उम्र रमा कितना दबे पाँव चली है। इसलिए मालूम ही नहीं होता कि मौत कब आए। उसके साथ मौत का सामान ये है कि इंसान के लिए कि आगा अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान सौ बरस का है पल की खबर नहीं। इंसान को मालूम नहीं होता कब आना, लेकिन इंसान दुनिया में इतने अजबाब करता है, किस लम्हे में मौत आ जाए नहीं मालूम। इसलिए कहा हमेशा तैयार हो। मौके में अर्ज़ किया है कि देखिए, ये ज़िंदगी मौत से पहले की जो ज़िंदगी है, यह ज़िंदगी से इंसान मोहब्बत करता है, कभी नहीं चाहता कि दुनिया को छोड़ के जाए। हालाँकि दुनिया ये बेवफा है, ज़िंदगी बेवफा है, नहीं मालूम किस मौके पर दामन छुड़ा दे। इसलिए कि दुनिया में भरोसा नहीं है कब इंसान दुनिया से चला जाए। मौत एक हकीकत है, इसलिए कहा गया कि ज़िंदगी जो मौत दुनिया की है ये बेवफा है, मौत बावफा है, इंसान की मौत बावफा है। इसलिए उसकी फिक्र करनी चाहिए हमेशा, तनबे रहे कि इंसान को दुनिया से जाने के बाद क्या करना है। जाना तो है, मगर यही है कि देखिए, इस तौर पर अर्ज़ करूँ, दुनिया से इंसान जाता है तो क्या ले जाता है, सब कुछ छोड़ के जाता है। इसलिए जब मौत का वक्त आता है, फरिश्ते पूछते हैं कि क्या लाया, दुनिया वाले पूछते क्या छोड़ा, तो यही तो बात है कि जहाँ पर इंसान के सोचना है, फिक्र करनी है कि भाई क्या छोड़ना है, क्या ले जाना है। हकीकत तो यह है कि अच्छे किरदार और अमल को छोड़ के जाना है, अखलाक और किरदार को छोड़ के जाना है, मोहब्बतों को छोड़ के जाना है, ताकि मौला कायनात इरशाद फरमाया है दुनिया में तुम ऐसी ज़िंदगी बसर करो कि लोग तुमसे दोबारा मिलने का इश्तियाक रखे, ख्वाहिश करें मिलने की, और दुनिया से चले जाओ तो अच्छे नाम से याद करें। इसीलिए कहा कि दुनिया में अच्छे किरदार और अमल के साथ, चार दिन की दुनिया है, नहीं मालूम कब जाना है, तो ले जाना क्या है, ईमान अमल को ले जाना है।
दुनिया से इंसान कुछ नहीं ले जाता सिवाय अपने ईमान और अमल के, वही आखिरत में काम आने वाला है। तो ये साथ जाने के लिए ईमान और अमल का मरकज़ अगर है अहले बैत अलैहिस्सलाम है, फिर इसके साथ ذات گرامی مولا کائنات علی ابن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم صلوات بھی باس اللہم صلی علی محمد و علی عرض کروں کہ جہاں پر موت تو باہر لائے گی لیکن مومن کے لیے مقصد عرض کیا ہوں یہ بات کا مومن کے لیے موت ایک حسین لمحہ ہے مومن کی زندگی کا زندگی کیسے بھی گزر جائے انسان کی لیکن موت حسین ہے اس لیے حسین ہے کہ جس کی محبت میں زندگی گزار رہا ہے جس کا ذکر کرتا ہے جس کے اشتیاق میں جانے کی تمنا ہے جس کی زیارت کی آرزو ہے موت وہ موقع فراہم کرتی ہے یعنی موت کے لمحے میں یہ ہوتا ہے کہ جہاں پر انسان کے لیے جس کی تمنا ہے وہ مولا کائنات سرحد تشریف لاتے ہیں مولا کی زیارت ہوتی ہے اس لیے حسین اس لیے عرض کیا کہ دیکھیے انسان کی زندگی کا مقصد عبادت ہے ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ہم نے جنوں کو نہیں خلق کیا مگر عبادت کے لیے اب عبادت ہے کئی گوش عبادت کے جو کئی رخ ہیں لیکن اس میں عبادت کے کئی حصے ہیں مگر اس میں عبادت میں جو مرکزیت حاصل ہوئی ہے وہ عبادت یہ ہے کہ حب و علیم عبادہ ذکر و علین عبادہ الوجہ علین عبادہ یعنی علی کی محبت عبادت ہے علی کا ذکر کرنا عبادت ہے علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے اب یہاں پر دیکھیے انسان زندگی جو گزار رہا ہے تو دونوں عبادتیں ہو رہی علی کا ذکر بھی ہو رہا ہے علی سے محبت بھی ہے مگر ایک حدیث پر ابھی عمل نہیں ہو رہا ہے کہ علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے تو کہا مولا کے معاملے میں کوئی محرومی نہیں ہے ناکامی نہیں ہے جب تک کہ اس حدیث پر عمل نہیں کرے گا مومن دنیا سے جا ہی نہیں سکتا اس لیے حسین لمحہ یہ ہے کہ موت کا موقع ہوتا ہے دیکھیے آپ یہی تو ہوتا ہے کہ جہاں دنیا سے جانے والا بڑی حسرت سے دیکھتا ہے کون ہے جو میری مدد کرے گا ظاہر ہے کہ طبیعت ہے تو مجبور ہے دولت ہے تو مجبور ہے چاہنے والے تو مجبور ہے اولاد ہے تو مجبور ہے ہر رشتہ مجبور ہو جاتا ہے جو دنیا سے جانے والا حسرت سے دیکھتا ہے کون میری مدد کرے گا کس کے اب اختیار میں نہیں ہے ایسے موقع پر سرحانے سے آواز آتی ہے اس دنیا سے جانے والے نہ گھبرا تیرا مشکل کشا تیرے سرحانے آ گیا یہی بات تو ہے دنیا کا اختیار جب ختم ہو جاتا ہے اور میرے مولا کا اختیار چلتا ہے اب دیکھیے میں نے کہا کہ موت حسین ہے جب مولا سے سرحانے آ جائیں تو موت کی تکلیف کا کیا احساس ہوگا دنیا کے چھوڑنے کا کیا رنج ہوگا حاصل زندگی جو ہے مولا ان تک ہم پہنچ گئے ہیں اصل مقصد حیات یہی کہ مولا کے زمانے پہنچ جائے پھر اس کے ساتھ دیکھیے کہ بیا بارہ سماعت فرماتے قرآن میں اس کا ذکر آیا ہے کہ جہاں پر محبت ہوتی ہے حسن ہوتا ہے محبت میں اثر اذیت کا احساس نہیں ہوتا ہے جناب یوسف کو زلیخا کی سہیلیوں نے دیکھا پھل کاٹے گلیاں کٹی خون بہا اذیت کا احساس نہیں ہوا یعنی حسن میں محبت میں اثر ہوتا ہے اذیت کا احساس نہیں ہوتا تو ظاہر ہے کہ جب یوسف کو دیکھ کے زلیخا کی سہیلیوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی مگر اذیت کا احساس نہیں ہوا تو فخر سوز میں صاحب سرانے ہوگا تو اذیت کا احساس کیا ہوگا سلام بھجوارا اللہم صلی علی محمد و علی اس طرح حسین منظر ہوتی ہے جہاں انسان جاتا ہے دنیا سے تو مولا کہنا سرانے ہوتے ہیں اس سے بڑے حسین لمحہ کیا ہوگا تو یہ بھی دیکھیے یہ ہمارا مقدر ہے کہ دنیا سے کوئی مومن جاتا ہی نہیں جب تک کہ توبہ کیا نہ ہو تائب جاتا ہے جنت میں اپنا مقام دیکھ لیتا ہے وہ بات سے کچھ کھا لیتا ہے جام کوثر سے کوثر جام کوثر پیتا ہے اس طریقے سے دنیا سے جاتا ہے کہ جہاں پر اس کو کوئی رنج نہیں ہوتا غم نہیں ہوتا اس لیے گناہوں سے پاک جاتا ہے مومن کیوں اس لیے کہ مولا کی ولایت ساتھ ہوتی ہے تو دنیا ہی میں انسان کے لیے کفارہ ہو جاتا ہے گناہوں کا دنیا سے اٹھتا ہے تو پاک اٹھتا ہے یہی تو فضیلت ہے مولا کی ولایت کی اثر ہے مولا کی ولایت کا یہ ثمر ہے مولا کی ولایت کا یہ نعمت عظمیٰ ہے اس کے ذریعے سے مومن دنیا سے جاتا ہے تو پاک جاتا ہے گناہوں سے پاک اٹھ جاتا ہے تائب ہو کے جاتا ہے اس لیے مومن کے لیے کہا گیا کہ ما تعالیٰ عبدال محمد شہیدہ مومن دنیا سے جا رہا ہے تو شہید کی منزل پہ جا رہا ہے اب یہاں پہ دیکھیے مولا کائنات کی فضائل کا ذکر کرنے کے لیے خواہش کی گئی تھی تو یہاں پہ رس کروں کہ مولا کائنات جب سرحانے آتے ہیں تو ظاہر ہے کہاں کہاں مولا کام آتے ہیں رس کیا کہ دنیا کے سب پہ اختیار ختم ہو جاتا ہے لیکن ہر منزل پر جہاں ضرورت پڑتی ہے مولا آتے ہیں اس لیے کہا کہ زندگی میں جاں کرنی میں قبر میں روز حشر حیدر صفدر پہ امداد آتی رہے حب حیدر کی سرحد پر مل گئی جنت مجھے نام عیسیاں میرا اسی سناتی رہے ہر منزل پر مولا آتے ہیں پھر دیکھیے مومن کی محبت کا عالم یہ ہوتا ہے کہ جہاں علی کی محبت سب سے بڑی عظیم نعمت ہے دنیا میں اس لیے جو شاعر نے کہا کہ یوں تو ملنے کو جہاں میں
सैकड़ों रहबर मिले, है खुशा किस्मत जो रहबर नफ्स पैगंबर मिले। फिर इसके बाद मौलाए कायनात नज़र को बताया कि तलवार की अज़मत क्या है, जब बताया कि तेग थी मासूम की मासूमियत का था लिहाज, रुक गई आकर जो ही जिब्रील के शहर पर मिले। इसके बाद शायर ने कहा, इतना खूबसूरत शेर ने कहा कि मोमिन का कमर लेकर कहा जाता है, क्या मंजिल है मोमिन के लिए, का खुल्द में फिरता हुआ कौसर पर जब पहुंचा सईद, खुल्द में फिरता हुआ कौसर पर जब पहुंचा सईद, पांच गुल बारह मकान चौदह उसे सागर मिले। ये मंजिल है मोमिन है कि जहाँ राहत ही राहत इंसान के लिए है, और शर्त यह है कि मौलाए कायनात मोहब्बत के साथ हो। अब यहाँ पर ही मैं अक्सर जिसे वर्ष किया हूँ कि मौला का इख्तियार क्या है, हर मरने वाले के सराहने आते हैं तो ताजुब की बात नहीं है, इसलिए कि मौला के लिए कहा कि पूरी किताब का इल्म मौला के पास, पूरी किताब का इल्म है, इसलिए खुल कफा बिल्लाह शहीदम बैनी किताब की कहा कि जो आयत मौजूद है पूरा कुरान फरमाता है परवरदिगार है मेरे हबीब, अगर कुफार कुरैश आपकी अगर रिसालत की इनकार करते हैं, आपकी रिसालत का इनकार करते हैं, तो इस फिक्र की बात नहीं है, वो मुनकिर बनते हैं आपको नहीं मानते हैं, तो इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, कोई गम की बात नहीं है, आप रंजीदा ना हो, इसलिए कि आपकी रिसालत की गवाही के लिए अल्लाह काफ़ी है और वो काफ़ी है जिसके बाद पूरी किताब फैल है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ ये आयत मुबारक आई है, इसके लिए मौलाए कायनात सवाल किया गया, मौला खुदावंद आलम ने आपको बेशुमार फ़ज़ाइल से नवाजा है, ऐसी कौन सी फजीलत जो आपके हिस्से में नहीं आई है, आप किस फजीलत पर फ़ज़्ल करते हैं। तो जब सवाल किया गया तो मौला ने शब हिजरत का जिक्र नहीं किया जहाँ नफ्स को ख़रीदा गया है, रज़ा हासिल की गई है, शब मेराज का जिक्र नहीं किया, आयत थीर का जिक्र नहीं किया, मुबाहले का जिक्र नहीं किया, कहाँ कहाँ फजीलत मौलाए कायनात की है, न खैबर का जिक्र है, न खंदक का जिक्र है, किसी फजीलत का जिक्र नहीं किया। कहा मुझे इस फजीलत पर नाज है कि खुदावंद आलम ने, ये देखिए मुकाम देखिए, जब गवाही होती है तो बराबर की गवाही होती है, दो आदिल बराबर होना पड़ता है, मर्तबा होना पड़ता है, अब यह आयत में है, अब हम खुशी तक कोई मतलब नहीं दे सकता, खुदा खुद कह रहा है कि मैं काफ़ी हूँ, वो काफ़ी है जिसका पूरी किताब का इल्म है, यानी खुदा अपने साथ किस गवाही का जिक्र कर रहा, बराबर का दो गवाह होना, ये मंजिलत मौलाए कायनात है। इसलिए मौला ने कहा कि मुझे इस बात पर फ़ख्र है कि खुदा मंद आलम ने अपनी गवाही के साथ मेरी गवाही का जिक्र किया, तो हजरत मौलाए कायनात। तो पूरी किताब अब यहाँ पर देखिए, तर्जुमा करने वाले गुस्सुक करते रहे, लेकिन वो का जिक्र ये है कि जहाँ खुदा ने कहा मैं काफ़ी हूँ, वो काफ़ी है इसका पूरी किताब का इल्म। अब कौन है वो नाम नहीं दिया, कई नए नाम कई होते हैं, औसाफ को देखा जाए तो मौलाए कायनात, ज़िंदगी को देखा जाए तो जहाँ पर मौला का दावा करे, कोई कायनात में कोई दावा करने वाला नहीं मिला। इसलिए देखिए दुनिया में दावे करने वाले बहुत से थे जिन्होंने नबूवत का दावा भी किया, इमामत का दावा भी किया, हद हो गई खुदाई का दावा कर दिया, मगर किसी में जुर्रत नहीं हुई कि मसनद इल्म पर बैठ कर ये ऐलान करे कि सलूनी सलूनी कबल तकदूनी, जो चाहे मुझसे पूछो। ये इल्म की मंजिल थी, इसलिए पूरी किताब का इल्म ज़ाती गिरा में मौलाए कायनात में था, इसे दावा किया। इसलिए आपने हमेशा कहते थे कि जो आए अगर तो अहले तौहीद और तौरात वाले आएँ तो तौरात से उनका फैसला करो, इंजील वाले आए तो उनसे उनका फैसला करो, कुरान वाले आए तो मैं उनका उससे फैसला करूँ। ये मौलाए कायनात इल्म था। इसलिए देखिए जितना इल्म होता है उतना इख्तियार होता है। मुख्तसर पर अर्ज़ करूँ फ़ज़ाइल के लिए, बात यह है कि जनाब सुलेमान पैगंबर जो थे उनके वज़ीर आसिम ने बरखिया जहाँ पर सवाल हुआ था कि कौन है मेरे दरबार में जो जल्द से जल्द तख्त बिलकिस को मुल्क के सबात से मेरे दरबार में हाजिर करें, तो जिन्हों के सरदार ने उठ के कहा इतनी इजाज़त हो इतना वक्त दें आप, आपका दरबार अभी बर्खास्त भी ना होगा कि हम तख्त बिलकिस को आपके दरबार में हाजिर कर दें। जनाब सुलेमान पैगंबर ने कहा इससे जल्द कौन ला सकता है, तो आपके वज़ीर आसिम ने बरखिया उठे कहा मुझे इजाज़त हो अभी आपकी पलक चबकने ना पाएगी, चश्मे जदन में तख्त बिलकुस को मुल्क सबात से आपके दरबार में हाजिर कर दूंगा। तो मैं कहूँगा भाई ये दावा कैसे कर लिया आप, इतना इख्तियार आप कहाँ से मिल गया। तो उन्होंने कहा कि खुदावंद आलम मुझे अपने कुरान से कुछ इल्म दिया, मिलल इल्म कहा है, मिलल किताब कहा है, अल्लाह ने अपने कुछ इल्म दिया। जनाब बरखे आसम बरखिया ने कहा अल्लाह ने अपनी किताब से मुझे कुछ इल्म दिया है। अब यहाँ से आप मुलाहिज़ा फरमाए कि जिसे अल्लाह ने अपनी किताब से कुछ इल्म दिया उसका इख्तियार ये है कि चश्मे ज़दन में तख्ते बिल्कुल उनके सभा से
सलमा सलेमान के दरबार में हाजिर कर दें। अब अंदाज़ा लगाए जब पूरी किताब का इल्म मिला, जिसे पूरी किताब का इल्म, उसका इख्तियार क्या होगा, उसका तसरफ़ क्या होगा। इसलिए मैं अक्सर किया, देखिए इसलिए इंसान के लिए अब कोई एतराज़ का मौका नहीं रहता कि अली की ये कैसा हुआ, वो कैसा हुआ, कैसे सराहने आ गए, कैसे आलम को पत्थर में गाड़ दिया, कैसे तख्त, कैसे जो अपने किले खैबर को उखाड़ दिया, कैसे चश्मे ज़र्ब खैबर में आ गए, एक मुकाम एक ही वक्त में 40 मुकाम पर आ गए। इसमें हैरत की बात नहीं है, इसलिए कि देखिए पूरी किताब का इल्म किसकी बात है, इसलिए अब हैरत नहीं है। अगर मौलाए कायनात खाने काबा में तशरीफ़ लाए तो अगर 3 दिन मेहमान रहे तो हैरत क्या है। अगर मौला ये कायनात के लिए आगोश रिसालत में आने के बाद अगर चारों किताबों की तिलावत करें तो हैरत क्या है। अगर गहवारे में आकर अजदर के टुकड़े कर दें तो हैरत क्या है। चश्मे ज़दन में खैबर से मदीने से खैबर में आ जाए तो हैरत क्या है। अलम को पत्थर में गाड़ दे तो हैरत क्या है। दो उंगलियों से कदर खैबर उखाड़ लो तो हैरत क्या है। मरब को पछाड़ दे तो हैरत क्या है। सितारे को दर पे बुला ले तो हैरत क्या है। अगर सूरज को पलटा दे तो हैरत क्या है। एक ही मुकाम एक ही वक्त में 40 मुकाम पहुँच जाए तो क्या मुकाम हैरत क्या है। नहीं यही नहीं, हर मरने वाले के सराहने आ जाए तो हैरत क्या है। खबर में आके सहारा दे दे तो हैरत क्या है। जो पूरी किताब का इल्म जिसके पास है, कुल कफा बिल्लाह शहीद किताब, इसका पूरी किताब का इल्म जिसके पास है उसका इख्तियार ये है। अब हैरत की बात नहीं है, इसलिए अजीम सहारा हमारे लिए मुश्किल कुशाई का तो मौला कायनात का है। इसलिए ज़िंदगी के बाद जो हसीन ज़िंदगी मिलती है मौला के जवार में मुमिन जाता है। इससे बढ़ के इंसानी कामयाबी क्या है। कामयाबी यही है इंसान के लिए कि जहाँ मौला के रास्ते पर हो, मौला की इत्तबा के साथ हो, ये मोहब्बत के साथ हो। इसलिए मौला कायनात ने वो मौके पर फरमाया जहाँ पर मौला के सर पर ज़रबत लगी है और आपका तरशिगाफ्ता हुआ है और आपके रेशे मुबारक खून से रंगीन हुई है, ऐसे मौके पर मस्जिद की खाक को उठा के सर पर डालते हुए कहते हैं वल्लाह फ़ुसूर रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम अली कामयाब है। ये ऐलान क्या है, मौला तो कामयाब ही है, दुनिया के लिए पैगाम दे रहे हैं। जो अली के रास्ते पर रहेगा कामयाब उसके हिस्से में, कामयाबी अली के रास्ते पर है, हुसैन के रास्ते पर है। ये देखिए आप, ये हमारे लिए बड़ा सहारा है। मौत तो आने वाली, लेकिन यही कि अहले बैत की मोहब्बत दुनिया से जाए इंसान तो कामयाब भी है, शहीद भी है, और आज मंजिल पर सहारा मौला कायनात का मिलता है। ठीक है, मिलता है मौला कायनात का मिलता है। इसलिए देखिए जहाँ मैंने पेश किया कि नज़ा के मौके पर कोई साथ नहीं आता सिवाय मौला कायनात के, वैसे ही कब्र की मंजिल जो सबसे बड़ी कठिन मंजिल होती है, यहाँ पर देखिए आप जब लोग दफन करके चले जाते हैं, ये तो कहा कोई रुकता नहीं है, तना छोड़ के जाते हैं। शायर ने कहा दबा के खबर में सब चल दिए जुबान सलाम, ज़रा सी देर में क्या हो गया ज़माने, सब रुक मुड़ के चले जाते हैं लेकिन मौला नहीं जाते। मौला सराहने मौजूद होते हैं सहारा देने के लिए। जब मलकुल मौत आते हैं, जब बशीर मुबशीर आते हैं हमारे लिए है, तो वो सवाल करते हैं। बाद ये रिवायतों में मिलता है कि जब तलखीन पढ़ी जाती है तो फरिश्ते कहते हैं क्या पूछना है, तलखीन पढ़ी जाती है, अगर आ भी जाए तो मौला सराहने होते हैं। जब सवालात होते हैं हर सवाल का जवाब मौला देते हैं, बता तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारी किताब क्या है, तुम्हारा क़िबला क्या है, तुम्हारा दीन क्या है, तमाम सवालात होते हैं, तुम्हारे रसूल कौन है। सवाल ये है कि जहाँ फरिश्ते सवाल करते हैं मोमिन से पहले मौला जवाब देते हैं, लेकिन इसके बाद जब सवाल होता है बताओ तुम्हारा इमाम कौन है, इस मौके पर मौला खामोश हो जाते हैं। इसलिए इम्तहान की मंजिल होती है। मैं मौला मोमिन तड़प के कहता भाई किसके मुतालिक पूछ रहे हो, मेरा मौला तो सराहने खड़ा हुआ है। इस तरह जब उसके बाद सवाल होता है बताओ तुम्हारा दूसरा इमाम कौन है, तो कहा हसन मुश्तबा है। फिर पूछा गया तुम्हारा तीसरा इमाम कौन है, तो तीसरे इमाम का नाम ज़बान पर आता है हाय मज़लूम करबला हुसैन इब्ने अली। बेख्तियार मोमिन तड़प जाता है, अपनी गुरबत के साथ हुसैन की गुरबत निगाहों के सामने आ जाती है। मोमिन तड़प के रोता है, अली रो रहे हैं, खबर में पुलिस हुसैन हो रही है। हाँ ज़ादारा हुसैन, ज़िंदगी में हमेशा मौला का सहारा है, तो मौत से गम के मौके पर हुसैन का सहारा है। हर एक को सहारा मिलता है हुसैन के गम से, यही सबब था हुसैन इब्ने अली सहारा दिया है। जब सैयद सज्जाद के सराहने आए तो कहा वलदी कैद शाम से छूट के मदीने जाना तो मेरे शियों को मेरा सलाम कहना, उनसे कहना कि शर्त मोहब्बत ये है जब पानी पीना तो हमारी प्यास को याद कर लेना, किसी गरीब को देखना तो हमारी गुरबत को याद कर लेना। इसके बाद कहा मैंने तुम्हें उसको बहुत याद किया कि जब मैं अपने लाल अली अजहर के लिए सवाल याद कर रहा था, काश तुम होते मेरी गुरबत को देखते। हाँ हज़रत हुसैन, इसके बाद कहा फिर चाहने वालों से कहना
ये कहना कि देखो ठंडा पानी पीना तो मेरी प्यास को याद करना, उसका जुमला कहा किसी गरीब को देखना तो मेरी गुरबत को याद करना। कायनात में हुसैन जैसा कोई प्यासा है ना हुसैन जैसा कोई गरीब है। प्यास का ये आलम है, देखिए प्यास के लिए कहा गया है इंसान के दिल पर जितने गम ज़्यादा होते हैं, इंसान जितना गम ज़्यादा होता है उतनी प्यास ज़्यादा होती है, जब ज़ख्म बढ़ते हैं तो प्यास ज़्यादा होती है। हुसैन इब्ने अली के कितना दाग दिल पर है, इतने गम है, फिर ज़ख्म की आलम है, कोई हिस्सा ऐसा नहीं जो ज़ख्म ना हो, इतना ज़ख्मी इमाम कैसे प्यासा इमाम है। लिखा पानी पीना तो प्यास को याद कर देना। तो गुरबत का आलम यह है कि जहाँ खुद हुसैन ने चाहने वालों के लाशों को उठाया है, अब्बास के सराहाने आए हैं, अली असगर के सिर पर दर्द किया है, तमाम मुकामात से हुसैन गुजरे हैं, लेकिन एक मुकाम का जिक्र करूँ जहाँ गुरबत की इंतहा है, जवान बेटे के सराहाने हुसैन खड़े। क्या आलम है कि जहाँ तमाम कलायक मौजूद है करबला के मैदान में, अम्बिया है, औसिया है, मलाइका है, तमाम मखलूक है, तमाम कलायक देख रहे हैं हुसैन किस इम्तहान की मंजिल से गुजर रहे हैं। आलम यह था जब बेटे के सराहाने पहुँचे का आवाज़ दिया, वल्लाह जी उठो हुसैन आया है, मेरे लाल आवाज़ हुसैन आया है। अली अकबर ने कोई जवाब नहीं दिया। मोहब्बत का आलम यह था, अली अकबर को नुकसान पर अपना नुकसान रख दिया। हुसैन ने अपना नुकसान अली अकबर को सारे पर देखा, वल्लाह जी उठो हुसैन आया मेरे लाल। इसके बाद उठे बेटा, बेटा जवाब नहीं दे रहा, क्योंकि इमाम अबस कलाम नहीं करते, जानते हैं कि मेरा बेटा सुन रहा है, तो जवाब नहीं दे रहा। तड़प गए हुसैन, क्या करब है अली अकबर के लिए, नहीं मालूम क्या तकलीफ़ है, बेटा जवाब नहीं दे सक रहा है। बैठ उठ के बैठ गए, अजीब आलम था इस तरह आपका मौला हुसैन का। मुफ्तरा चौरी चारों तरफ देखा, कोई नासर मददगार नहीं है। एक मरतबा नहीं मालूम क्या याद आया, बेटे के बराबर लेट गए, मतलब ये था कि बार बाजू बराबर का लाल है। फिर उठ के बैठे, अब उसके बाद बड़े गौर से अली अकबर के चेहरे को देखा और निगाह आहिस्ता आहिस्ता अली अकबर के चेहरे पर जा कर रुक गई। क्या देखा, अली अकबर ने अपने चांद से हाथ सीने पर रखे हैं, खून रस रस के निकल रहा है। हुसैन ने चाहा कि हाथों को हटाएं, इस आलम में भी अली अकबर ने अपने हाथों को मजबूती से सीने पर रख लिया, यही ख्याल से कि बाबा मेरे ज़ख्म को ना देखे। आज़ादारों क्या करें, हुसैन एक मरतबा दोनों घुटने ज़मीन पर टेके आस्तीनों को उल्टा और एक मरतबा एहसास से अली अकबर के सीने पर हाथ रखने के अली अकबर के हाथों को हटाया सीने से। क्या मंजर देखा, हाय सीने पे मर्ची का फल है, ये सबब था कि जो तड़प रहे हैं। अब क्या करें हुसैन, कैसे इस विकर्प को दूर किया जाए। एक मरतबा आहिस्ता से मर्ची के फल को थामा और एक मरतबा कि नहीं मालूम क्या याद आया, रजब का रुख किया, कहा बाबा बाबा दरे खैबर को उखाड़ना आसान था लेकिन अली अकबर के सीने से मर्ची का फल निकालना मुश्किल है। ये कह के बिस्मिल्लाह रसूलुल्लाह, ये कह के मर्ची का फल खींचा, इसके साथ अली अकबर के सीने से खून बहने लगा। हुसैन ने अली अकबर को सीने से लगा लिया, रुखसारे पर रुखसारा रखा। इस आलम में अली अकबर ने आंखें खोली, इसके बाद भी बाबा की गुरबत का इतना ख्याल है। कहा बाबा आपको याद है ना मेरी वसीयत, देखो आप मेरा लाशाना ले जाना, मेरी माँ ये मंजर नहीं देख सकेगी। हाँ आलम यह था हुसैन के लिए कि अली अकबर के सीने पर सीना लगाए हुए, उत्साह पर उत्साह रखे हुए आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते जा रहे हैं। कभी आसमान की तरफ देखते हैं, कभी अली अकबर के चेहरे को देखते हैं। यह आलम यह था कि तमाम अम्बिया वसिया देख रहे हैं। एक मरतबा क़ियामत गुजरी, अली अकबर ने अगड़ाई ली, हुसैन ने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आए अली अकबर ने दम तोड़ दिया, हुसैन ने अली अकबर का लाश ज़मीन करबला पर रखा, अम्बिया ने फरियाद की, परवरदिगारा हमसे मंजर नहीं देखा जाता, हाय ज़ईब बाप के सामने कड़ियल जवान का दम निकल रहा है, हुसैन देख रहे हैं कायनात टूट रही है। ये गुरबत हुसैन की इंतहाई है कि अब लाशा कैसे क़याम में उसे तक ले जाया जाए। एक मरतबा बच्चों को देखा, कि बच्चों आओ अली अकबर को सहारा दो। क़याम में हुसैनी से छोटे छोटे बच्चे बरामद हुए, अली अकबर के लाशे को सहारा दिया, हुसैन मातम करते हुए चले। आज़ादारान हुसैन मैंने कह दिया, आपने सुन लिया, दुनिया में फ़ायदा क्या है, तरीका क्या है, कोई जनाजा रखा भी हो बच्चे के सबब से करीब ही आ जाएं तो बच्चों को समझा के जुदा किया जाता है, बच्चों को लाशों पर नहीं लाया जाता, जनाजों पर नहीं लाया जाता। हाय रे हुसैन की गुरबत, बच्चों से कह रहे हैं आओ बच्चों अली अकबर का लाशा ले चलो, वाह गुरबत वाह अली अकबर वाह हुसैन अल्लाह रतुल्लाह कम ज़ालिमी सहालमुल लज़ीना ज़लमिया मन खरमी अल खरमी।
परवरदिगार आयत का ज़िक्र कबूल फरमा, इस मजलिस का सवाब मखसूस फरमा के लिए हाज़रीन की परवरदिगार दीन मुखातिब को बरला, उन्हें कोई हमला जैसे बैरान दुनिया में जो कोरोना वायरस की वबा फैली, परवरदिगार जल्द से जल्द भाग के चार बला जल्द से जल्द दुनिया से मिटा दे, परवरदिगार इसे नाबूद कर दे, और जो इस वबा में मुतासर हुए हैं उन जल्द से जल्द नजात अता फरमा, सीधे काबिल अता फरमा, उन्हें कोई हमला जैसे बैरान हुसैन के इमाम ज़माना की ताजिल फरमा, उनके फरमा हजरात से मारूदार कृपा त्या से मोहतरम जनाब जहांगीर अली साहब इबन अब्दुल लतीफ़ साहब के लिए السلام علیک یا جمیع شہداء کربلا خصوصا سیدی و مولائی ابو الفضل العباس ابن امیر المومنین و رحمت اللہ و برکات السلام علیک یا غریب الغربا السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیک یا ابو الحسن یا علی ابن موسیٰ رضا السلام علیک یا شمس الشموس السلام علیک یا انیس النفوس بعدتوس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا نور اللہ السلام علیک یا حجت اللہ السلام علیک یا صاحب الرسل والزمان الامان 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 شریق القرآن امام الانسان والجان اجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک وظهورک ورحمت اللہ وبرکاتہ ایک سورہ فاتحہ سے مرحوم جہانگیر علی ابن عبداللطیف خان کی روح کشاد فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم غیر المغضوب علیهم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اللهم اهد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحیم قل اللهم اهد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحیم قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم صل على محمد وعلى محمد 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 سورة فاتحة کا ثواب مرحوم میرے عزیز بھائی جہانگیر بھائی جہانگیر علی ابن عبداللطیف کی روح کو شاد فرمائی اللهم صل على محمد وعلى محمد